हर हर महादेव। तो हम लोग ने दर्शन कर लिया है, लेकिन तबीयत थोड़ा डाउन होने की वजह से हम लोग ने बालटाल में ही स्टे करना उचित समझा। और क्योंकि बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा था, ये शोल्डर के साइड में बहुत ज़्यादा पेन हो रहा था। दर्शन तो बहुत अच्छा हुआ, लेकिन बात वही है कि आगे का जो और ट्रैक हम लोग करते उसमें हम लोग का हिम्मत सबका, स्पेशली मेरा थोड़ा हार गया था क्योंकि मेरा तबीयत कुछ ज़्यादा ही डाउन हो गया था इसलिए। और फिर कल बालटाल से हम लोग कल अपना रवाना हो जाएंगे। तब तक के लिए हर हर महादेव।